खुश हो रहा हूँ हमेशा इसी तरह मिलजुल कर रहना, क्योंकि मिलजुल कर रहने से ज़िंदगी आसान हो जाती है, मुश्किलात दूर हो जाती है। अगर हम मिलजुल कर एक दूसरे की मुश्किल को दूर करेंगे तो इससे न सिर्फ अल्लाह ताला खुश होंगे बल्कि हमारे लिए भी आसानियाँ ही आसानियाँ होंगी। और इसी तरह मिलकर रहना, इत्तेफाक से रहना। अगर इत्तेफाक से रहेंगे तो कोई चीज़ हमें नुकसान नहीं दे सकती, क्योंकि इत्तेफाक